Assalamualaikum. Today's topic is unit number 4. Today we will continue our reading and we will do glossary of the text. Class 10, subject English. Industrialization and urbanization is the major cause of waste production. Industrialization, sanati taraki and urbanization, shaharon ki taraf muntakili, is the major cause of waste production. Waste production Fazil Madhu ki paidawar. Now coming to idiomatic translation, sanati tarakki aur abadi ka shahri ilaqon ki taraf muntakili Fazul Madhu ki paida karne ki sabse badi wajah hai. As the world's population has grown and become more urban and affluent, waste production has risen many folds. As world's population duniya ki abadi has grown badi hai एंड बिकम मोर अर्बन और वो बहुत ज़्यादा शहरी हुए हैं एंड अफ्लुएंट और मालदार हुए हैं या तर्ज ज़िंदगी बेहतर हुआ है वेस्ट प्रोडक्शन फाजिल मादे की पैदावार हैज़ राइजन बड़ी है मैनी फोल्ड्स कई गुना नाउ कमिंग टू इडियोमैटिक ट्रांसलेशन चूँकि दुनिया की आबादी में इजाफा हुआ है और लोग ज़्यादा शहरों और उन शहरों की तरफ मुंतकिल हुए हैं और उनकी मयार ज़िंदगी बुलंद हुआ है तो फजूल मादों की मकदार में कई गुना इजाफा हुआ है एवरी ईयर वी डम्प्ड अ मैसिव 2.12 बिलियन टन्स ऑफ वेस्ट एवरी ईयर हर साल वी डम्प्ड फेंक देते हैं अ मैसिव 2.12 बिलियन टन्स ऑफ वेस्ट हर साल हम 2.12 बिलियन टन वेस्ट गलाजत गंदगी कूड़ा करकट फेंक देते हैं बाई 2025 इट वॉज बिकम डबल ऑफ इट्स प्रेजेंट प्रोडक्शन बाई 2025 तक इसकी मकदार दुगनी हो जाएगी रबिश इज बींग जनरेटेड फास्टर देन अदर environmental pollutants including greenhouse gases rubbish kooda karkat dusre maholiyati aloodgi paida karne wale maddon se raftaar mein zyada paida hota hai aur greenhouse gases bhi isme shamil hain it means rubbish is generated very fast to pollute the environment Plastic clog the world's oceans and rivers, causing flooding in developing world cities. Plastic clogs, plastic, all kinds of plastic clogs block the world's oceans and rivers, causing flooding. Flooding sailab in developing world cities. Plastic dunya ke samandaron aur daryaon ki raah mein rukawat paida karta hai, unko block karta hai, jo tarakki pazeer mulkon ke शहरों में सैलाब का बायस बनते हैं जो बड़े बड़े शहरों हैं उनमें सैलाब का बायस बनते हैं नाउ कमिंग टू नेक्स्ट पैराग्राफ द इम्पैक्ट ऑफ दीज फैक्टर्स इज सो इनॉर्मस ऑन द इन्वायरमेंट दैट साइंटिस्ट यूज द टर्म एंथ्रोपोसीन एपोक फॉर आवर टाइम विच मीन्स द डोमिनेंट इन्फ्लुएंस ऑफ ह्यूमंस एंड देयर एक्टिविटीज ऑन द इन्वायरमेंट The impact of these factors is enormous, beshumar, on the environment. Mahol par in awamil ka asar itna zyada hai ki sainsdan hamare zamane ke liye Anthropocene epoch for a time, which means jiska matlab hai. What is the meaning of Anthropocene epoch? It means the dominant influence of humans and their activities on the environment जिसमें इंसान की सरगर्मियाँ माहौल पर सबसे ज़्यादा असर डालती हैं The impact of these factors in awamil is so enormous शदीद हैं on the environment that scientists used हमारे असरात हमारी आलूदगी पैदा करने की रफ्तार को साइंसदानों ने एक नाम दिया है उस नाम को एंथ्रोपोसीन एपोक कहते हैं एंथ्रोपोसीन का मतलब है कि इंसान के असरात माहौल में खलल डालते हैं एपोक का मतलब है दौर सो एंथ्रोपोसीन एपोक फॉर आवर टाइम हमारे दौर के लिए साइंसदानों ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है जिसका मतलब है डोमिनेंट इन्फ्लुएंस ऑफ ह्यूमंस ऑन देयर
एक्टिविटीज़ ऑन द इन्वायरमेंट, इंसान की सरगर्मियाँ माहौल पर सबसे ज़्यादा असर डालती हैं। As the world population continues to grow, more people will use more resources and create more waste. As the world population continues to grow, अगर दुनिया की आबादी ऐसे ही बढ़ती रही, more people will use more resources, ज़्यादा लोग ज़्यादा वसाइल इस्तेमाल करेंगे and create more waste और ज़्यादा फाजल मादे पैदा करेंगे. But how many people can earth support? The question arises, but how many people can earth support? It means के ज़मीन कितने इंसानों की कफालत कर सकती है, कितने लोगों को सपोर्ट कर सकती है. In the view of scientists, the figure ranges from 500 million to more than 1 trillion. साइंसदानों के लिहाज से, साइंसदानों के ख्याल में ये तादाद 500 मिलियन से लेकर 1 ट्रिलियन से भी ज़्यादा हो सकती है. दिस रेंज इज़ कॉल्ड द कैरिंग कैपेसिटी ऑफ अर्थ. दिस रेंज, ये तनासुब या ये हद जो है ये कहलाती है द कैरिंग कैपेसिटी ऑफ अर्थ, विच मीन्स ज़मीन की बर्दाश्त की गुंजाइश. कैरिंग कैपेसिटी ऑफ अर्थ, ज़मीन की बर्दाश्त की गुंजाइश. वट ever we have, wherever, whether we have 500 or 1 trillion, we still have one planet which has limited resources. फिर भी हमारे पास सिर्फ एक ही ज़मीन है जो बहुत महदूद वसाइल रखती है. So in this paragraph we learn about two new terms, Anthropocene epoch, which means dominant influence of humans and their activities on the environment, and epoch means the time period, dor. And the next one is, the question is how many people can earth support. Zameen ki bardasht ki gunjaish, zameen kitne logo ki kafalat kar sakti hai, answer is the figure is from 500 million to more than 1 trillion. This range of carrying capacity, the range is called the carrying capacity of earth. This is called the carrying capacity of earth, zameen ki bardasht ki gunjaish. Now coming to next paragraph. To maintain the delicate balance between population growth and environmental limitations, there is no single easy solution. To maintain the delicate, fragile, nazuk, balance, तवाज़न between population growth and environmental limitation, माहौलियाती हदबंदी, there is no single easy solution. बढ़ती हुई आबादी और माहौलियाती हदबंदियों के दरमियान एक बेहतरीन तवाज़न कायम करने के लिए वाहिद और आसान हल दस्तयाब नहीं. All options must be part of the solution. तमाम तरीकों को इस हल के लिए इस्तेमाल करना चाहिए. First of all, सबसे पहले we should educate people about their actions and their effects on the environment. सबसे पहले हमें चाहिए कि हम लोगों को उनकी सरगर्मियों और माहौल पर उनके असरात के हवाले से आगाह करें. Educate, तरबियत दें, तालीम दें. Moreover, ताहम we need to reassess our consumption pattern. मज़ीद we need to reassess नए तरीके से और कंजम्पशन पैटर्न, अपने खर्च करने के, इस्तेमाल करने के तरीकों को. मज़ीद हमें अपने वसाइल के इस्तेमाल करने के तरीकों को दोबारा से या शुरू से या असर नो, इस पर गौर करना होगा. वी नीड टू रिड्यूस द अमाउंट ऑफ रिसोर्स वी कंज्यूम. वी नीड टू रिड्यूस द अमाउंट, रिड्यूस कम करना, अमाउंट मकदार, रिसोर्स वसाइल वी कंज्यूम, जो हम इस्तेमाल करते हैं. हमें अपने वसाइल के इस्तेमाल में कमी लानी होगी. टेक शॉर्टर शावर्स इन बाथिंग, टेक लेना, शॉर्टर कम, शावर्स इन बाथिंग, नहाते वक्त कम पानी इस्तेमाल करना चाहिए या कम वक्फे के लिए नहाना चाहिए, ज़्यादा देर नहीं लगानी चाहिए ताकि पानी का इस्तेमाल कम हो. से नो टू द यूज़ ऑफ प्लास्टिक्स, प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए. बाय लेस एंड रिसाइकल अवर वेस्ट, बाय लेस, कम ख़रीदें एंड रिसाइकल अवर वेस्ट, और अपने खर्च किए हुए चीज़ों को काबिल इस्तेमाल लाएं, दोबारा रिसाइकल, दोबारा इस्तेमाल के काबिल
बनाए। अगर फजूल मादों को दोबारा काबिल इस्तेमाल करें। इफ़ मिलियंस अराउंड द वर्ल्ड अडॉप्ट दिस बिहेवियर एंड मैनेज द ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन, वी विल हैव द अपॉर्चुनिटी टू लीड एन इंजॉयबल एंड फुल लाइफ एंड आवर फ्यूचर जनरेशंस विल फाइंड अर्थ अ प्लेस वर्थ लिविंग। इफ़ मिलियंस अराउंड द वर्ल्ड अडॉप्ट दिस बिहेवियर, अगर पूरी दुनिया में लाखों लोग ये रवैया इख्तियार करें एंड मैनेज द ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन, और आबादी की शरह में इजाफे को कम करें, वी विल हैव द अपॉर्चुनिटी टू लीड एन इंजॉयबल एंड फुल लाइफ, हम इस काबिल हो जाएंगे कि खुशी से भरपूर और अच्छी ज़िंदगी गुजार सकें, एंड आवर फ्यूचर जनरेशन विल फाइंड अर्थ अ प्लेस वर्थ लिविंग, और हमारी आइंदा आने वाली नस्लें इस दुनिया को रहने के लिए एक बेहतरीन जगह पाएंगे। सो दिस टॉपिक वॉज ऑल अबाउट to reduce the population growth which cause the increase in resources and production of waste materials, and all of us know that all the natural resources are in a limit and we are exploiting these resources. So now coming to glossary, ranches, a large farm where cows, horses, sheep, etc. are bred. Ranches, चरागाहें, ऐसी जगह जहाँ पर इन जानवरों की अफजाइश होती है. Catastrophe, an event causing great and unusual sudden damage or suffering, a disaster. An event causing great and usual sudden damage, अचानक कोई बहुत बड़ी मुसीबत, आफत जब आ जाती है, suffering, तकलीफ या कोई बहुत बड़ी आफत मुसीबत आ जाए, दैट इज़ कॉल्ड कैटास्ट्रफी। एंथ्रोपोसीन एपॉक, रिलेटिंग टू और डिनोटिंग द करंट जियोग्राफिकल एज व्यूड एज द पीरियड ड्यूरिंग विच ह्यूमन एक्टिविटी हैज़ बीन द डोमिनेंट इन्फ्लुएंस ऑन क्लाइमेट एंड द एनवायरनमेंट, ताल्लुक रखती है या इसको नाम दिया गया है करंट जियोग्राफिकल एज, मौजूदा जुग्राफियाई दौर का नाम दिया गया है, व्यूड एज द पीरियड, एक ऐसा दौर जहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैव बीन द डोमिनेंट इन्फ्लुएंस, इंसानी सरगर्मियों का ज़्यादा असर है ऑन क्लाइमेट, आबोहवा पर एंड द एनवायरनमेंट और माहौल पर, जहाँ इंसान की सरगर्मियाँ अपने आबोहवा और माहौल पर ज़्यादा असरअंदाज होती हैं, दैट इज़ कॉल्ड एंथ्रोपोसीन एपॉक। Garbage mound, a large pile of waste food paper that you throw away. Garbage, kuda karkat, mound, dher, kuda karkat ka dher. A large pile, zyada tahen of waste food, piles, dher. A large pile, dher lage hote hain of waste food, faltu khana, kagaz ya kuch bhi hum phenkte hain, that is called garbage mound. Pasture, लैंड कवर्ड विद ग्रास दैट इज़ सूटेबल फॉर फीडिंग एनिमल्स ऑन, एक ऐसा ज़मीन का टुकड़ा जो घास से भरा होता है और जिस पर जानवरों को चराते हैं। हैबिटेट, मस्कन, रहने की जगह, द प्लेस वेयर अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ एनिमल और प्लांट इज़ नॉर्मली फाउंड, एक ऐसी जगह जहाँ पर किसी ख़ास किस्म का जानवर या पौधा मौजूद होता है। बायोडाइवर्सिटी, हयातियाती तनों, द एग्जिस्टेंस ऑफ अ लार्ज नंबर ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ एनिमल्स एंड प्लांट्स विच मेक अ बैलेंस एनवायरनमेंट, मुख्तलिफ किस्म के जानवरों और पौधों का मौजूद होना जो कि माहौल में एक तवाज़ुन कायम करते हैं। ग्रीन हाउस गैसेस, एनी ऑफ द गैसेस दैट आर थॉट टू कॉज द प्रॉब्लम, द ग्रेजुअल राइज इन टेम्परेचर ऑफ अर्थ्स एटमोसफेयर caused by an increase of gases such as carbon dioxide in the air surrounding the earth which trap the heat of the sun. Greenhouse gases, wo gases kehlati hain jo hamare liye mushkil paida karti hain, jo hamare zameen ke temperature ko badhati hain, heat up karti hain, aur jo dusri gases ki wajah banti hain ki wo गर्मी पैदा करें। क्लॉग, ब्लॉकेज,
टू ब्लॉक समथिंग और टू बी ब्लॉक्ड, जब कोई चीज़ फंस जाती है ब्लॉकेज पैदा करती है। डिफॉरेस्टेशन, जंगल आग का कटाव। द एक्ट ऑफ कटिंग डाउन और बर्निंग द ट्रीज इन एन एरिया, जंगलों को काटना या उनको जलाना। एरेबल, काबिले काश्त। कनेक्टेड विद ग्रोइंग क्रॉप्स सच एज वीट, फसलें उगाना जैसे कि गंदम। अर्बनाइजेशन, शहरी आबादकारी। द प्रोसेस इन विच टाउन्स, स्ट्रीट, फैक्ट्रीज एक्सेट्रा आर बिल्ट वेयर देयर वॉज वंस कंट्री साइड, शहर की तरफ गलियां, फैक्ट्रीज बनाना अर्बनाइजेशन कहलाता है। इंडस्ट्रियलाइजेशन, सनती तरक्की। द प्रोसेस ऑफ डिवेलपिंग इंडस्ट्रीज इन अ कंट्री और एन एरिया, डिवेलपिंग इंडस्ट्रीज, सनतें लगाना कंट्रीज या किसी मुल्क में या किसी जगह पर सनतें लगाना इंडस्ट्रियलाइजेशन कहलाता है। दिस वॉज ऑल फॉर टूडेज़ लेक्चर। थैंक यू स्टूडेंट्स।